हेलो दोस्तों, आपने देखना शुरू किया है बीटी न्यूज 7। मैं मुकेश तिवारी, नमस्कार। पहले तो आप सबसे अनुरोध है कि बीटी न्यूज 7 इसको आप लोग सब्सक्राइब करें, क्योंकि जब आप सब्सक्राइब कीजिएगा तो हमारा वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा, और जब आप इसे देखिएगा, शेयर कीजिएगा, तभी जाके वीडियो आगे बढ़ेगा। और आगे बढ़ेगा तो जितना भी दबा कुचला लोग है, जो जिसका आवाज नहीं जा पाता है, बड़े बड़े लोग जिसका आवाज दबा देते हैं, कैसे आप लोग जाते हैं ब्लॉक में या कि कलेक्ट्रेट में या कहीं भी जाते हैं और आप लोग कहते हैं, हम भी देखते हैं फेसबुक पर देखे, यूट्यूब पर देखे कि मेरा बात नहीं सुना जा रहा है। तो आपका बात तभी सुना जाएगा जो अच्छे आदमी को आप न्यूज में आगे बढ़ाइएगा। ज्यादा से ज्यादा न्यूज कुछ सरकार का है, कुछ पैसा लेके बिकता है। आप देखिए ना कौन सा न्यूज अच्छा है, आप हमें सब्सक्राइब कीजिए। हम विश्वास दिलाते हैं कि आपका आवाज दिल्ली के प्रथम नागरिक राष्ट्रपति है वहां तक पहुंचा देंगे अगर जरूरत पड़ेगा तो। ये बीटी न्यूज इसके लिए एकदम तत्पर रहेगा। आप हमारा चैनल जो है उसको सब्सक्राइब कीजिए, बीटी न्यूज 7। मेरा लिंक फेसबुक पर भी है, इंस्टाग्राम पर भी है, यूट्यूब पर भी है। आप कहीं से देखें, फेसबुक पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।